सैलाब के बाद चैलेंजेस। साहिवाल डिवीजन में वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की इजाफी ड्यूटीज और ये काम थे सैलाब मुतासरीन की मदद के। साहिवाल डिवीजन में सैलाब ने बहुत नुकसान पहुंचाया। डिवीजन भर में 22 इमदादी कैंप लगाए गए। यहाँ 422 वर्कर्स ने इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। 98 लोडर्स, क्रेने, ट्रैक्टर और मोटरसाइकिल रिक्शे फॉल रखे गए। ये इकदाम ऐसे थे जिसने सबके ही दिल जीत लिए। वज़ीर आला पंजाब की हदायत के मुताबिक सफाई सुथराई के ऑपरेशन के साथ साथ सुथरा पंजाब की टीमों ने सैलाब के बाद इमदादी सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। कोई सामान उठवाता रहा तो कोई पानी में उतरकर सैलाब में घिरे लोगों को बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू सर्विसेज की मुआवनत करता रहा। ये थी साहिवाल डिवीजन की कारकर्दगी। मेहनती अमले ने साबित कर दिया कि कोई भी काम मुश्किल नहीं, खिदमात देने में कोई रुकावट नहीं।